तो हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले जो हमारे पास मोबाइल फ़ोन है Realme 11X 5G मोबाइल फ़ोन। और आज हम बात करने वाले हैं इसके साउंड टेस्ट और इसके डिस्प्ले के टेस्ट के बारे में। तो फटाफट कर लेते हैं फ़ोन को ओपन करने के बाद हमें आ जाना है यूट्यूब में। मैं यूट्यूब पे क्लिक कर दूंगा और हमारा जो चैनल है वीके टून टीवी उसको मैंने ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद स्क्रॉल करेंगे और हमारे कॉपीराइट फ्री सॉन्ग्स में से एक सॉन्ग प्ले कर लेंगे। तो फटाफट ये जो सॉन्ग है इसे मैं कर देता हूँ प्ले करने के बाद देखेंगे कैसी क्या इसकी साउंड क्वालिटी मिलती है। तो अब माइक को मैं फ़ोन के पास ले जाऊंगा और स्लोली स्लोली जो इसकी वॉइस है, इसकी जो आवाज़ है उसे मैं बढ़ा दूंगा। तो देख लेते हैं कैसा क्या साउंड है। तो ये रही हमारे फ़ोन की साउंड क्वालिटी, Realme 11X 5G मोबाइल फ़ोन की साउंड क्वालिटी। अब फटाफट इसी की देख लेते हैं डिस्प्ले क्वालिटी कैसी क्या आपको डिस्प्ले क्वालिटी मिल जाती है। तो फटाफट मैं जो है वीडियो को प्ले कर देता हूँ। वीडियो को प्ले करने के बाद आप देख सकते हैं जो वीडियो की क्वालिटी है वो कैसी क्या आ रही है। जूमिंग देख सकते हैं, हमने काफ़ी ज़्यादा जूम कर दिया है। बाकी स्क्रीन पर फिट कर लेते हैं, उसके बाद आप देख सकते हैं क्वालिटी कैसी आ रही है, कलर्स वगैरह कैसे आ रहे हैं। काफ़ी अच्छे कलर्स आ रहे हैं, क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा प्यारा लग रही है। आपको कैसी लग रही है इसकी डिस्प्ले क्वालिटी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। बाकी इसके मुकाबले हमने एक और जो फ़ोन है Moto G54 उसकी डिस्प्ले क्वालिटी भी चेक की है, पर उसके मुकाबले में इसकी क्वालिटी ज़्यादा अच्छी नहीं है। Moto G54 5G मोबाइल फ़ोन की डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बेहतर लगी। आपने कौन कौन से फ़ोन यूज़ किए और कौन सी फ़ोन की क्वालिटी कैसी लगी वो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। बाकी इस फ़ोन की डिस्प्ले क्वालिटी आपको कैसी लगी। इसकी जो डिस्प्ले है वो 6.72 इंच की आपको डिस्प्ले मिल जाती है। फुल HD IPS डिस्प्ले मिल जाती है। बाकी काफ़ी अच्छी है। और वहीं मैं Moto G54 के बारे में बात करूं तो इसकी डिस्प्ले भी काफ़ी अच्छी है। बाकी इस डिस्प्ले की भी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, कलर्स भी काफ़ी अच्छे दिखाई दे रहे हैं। आपको कैसी लग रही है डिस्प्ले क्वालिटी, अपना महत्वपूर्ण ओपिनियन हमें जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। ये रही आपके Realme 11X 5G मोबाइल फ़ोन की डिस्प्ले और साउंड क्वालिटी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा और वीडियो को कर लीजिए लाइक। तो हेलो फ्रेंड्स, तो ये वीडियो कैसी लगी आपको हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। बाकी ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल से जुड़ जाइए। वीडियो को कर लीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। बाकी मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।